लास्ट मंथ मार्च 9 को एक्चुअली में इंडिया से एक मिसाइल मिसफायर हो गया था जो कि सिरसा हरियाणा में है। वहाँ से मिसफायर होकर जाके सीधे पाकिस्तान में गिरा था, मैन चानू करके एक जगह पे। फॉर्चुनेटली किसी की भी जान नहीं गई थी, बट इसके ऊपर इंडियन गवर्नमेंट ने कहा था कि हाई लेवल इंक्वायरी बैठाया जाएगा, जिसका कि फाइनली एक मंथ के अंडर में ही वो उसका इंक्वायरी का रिपोर्ट आ चुका है। और इंडियन एयरफोर्स के एक मिसाइल स्क्वाड्रन में से एक दो ऑफिसर्स इसमें दोषी पाए गए हैं और उन्होंने कहा है कि उन्हें पनिशमेंट दिया जाएगा अकॉर्डिंग टू देयर रूल्स एंड रेगुलेशन। बट इसमें बहुत गौर करने की बात है कि एक मिसाइल जो कि इंडिया से फायर होकर 124 किलोमीटर्स अंदर पाकिस्तान के जाके अंदर वहाँ पर गिरा, उसके बावजूद भी वहाँ के जो भी एयर डिफेंस सिस्टम है और वहाँ के जो एयरफोर्स है उसे गिरा नहीं पाई। और वो कहा जाता है कि बहुत जन एक्सपर्ट के द्वारा कि ये ब्रह्मोस का काम था। सो अब इससे जान ही सकते हैं कि इंडिया का मिसाइल फायर पावर कितना बढ़ चुका है।